अस्सलाम वालेकुम गाइस, आप सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप लोग जहाँ जहाँ भी होंगे सब ठीक होंगे। मैं लाहौर से हूँ, अभी 12:30 का टाइम है। तो मैं लेटी हुई थी, मुझे ऐसे लगा कि जैसे ज़लज़ला आया ना, पूरा बेड हिलने लग गया। तो मैंने अपने घर में सबको बताया, तो वाकई ऐसा था। और जब मैंने न्यूज़ वगैरह में देखा तो पूरे पाकिस्तान में ज़लज़ला आया था यार। अल्लाह पाक हमारे पाकिस्तान को और हम सबको अपने हिफ्ज़-ए-ईमान में रखे। जो हालात चल रहे हैं, सैलाब का ख़तरा, मौसम ख़राब है, हर तरह से देखा जाए ना, तो हम सबको दुआएं करनी चाहिए और तौबा जितनी हो सके ज़्यादा करनी चाहिए।